steroids and anabolics. Here is the introduction of steroids. Corticosteroids are a class of steroid hormones that are produced in the adrenal cortex. तो जो corticosteroids है वो एक steroidal hormones है जो कि adrenal cortex से वो produce होता है. Next is corticosteroids includes natural glucocorticoids and mineralocorticoids and the synthetic analogs. तो जो corticoids है उसमें क्या क्या रहते हैं, natural glucocorticoids and mineralocorticoids and the synthetic analogs. तो जो steroids है वो metabolism को control करने के लिए, inflammation, immune function, ये सारे चीज़ को maintain करने के लिए, plus salt and water balance को अपने body में maintain करने के लिए steroids use होते हैं. Here are the functions of steroids. First is stress response. तो जो steroids है वो stress, अगर कोई पर्सन स्ट्रेस में है उसके बॉडी का मेटाबॉलिज्म्स एंड अदर वाटर, सॉल्ट एंड वाटर इम्बैलेंस हो रहा है तो उसको मेंटेन करने के लिए स्टीरॉइड्स दिया जाता है. नेक्स्ट इज इम्यून रेस्पॉन्स टू मेंटेन द इम्यूनिटी. नेक्स्ट रेगुलेशन ऑफ इन्फ्लामेशन टू रेगुलेट द इन्फ्लामेशन. कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, प्रोटीन कैटाबॉलिज्म, ब्लड इलेक्ट्रोलाइट लेवल मेंटेनेंस एंड कंट्रोल ऑफ बिहेवियर. तो दीज आर द फंक्शंस ऑफ द स्टीरॉइड्स. Next is biosynthesis. Synthesis of steroids are from adrenal cortical cells from cholesterol. तो जो steroids का synthesis कहाँ से हुआ, adrenal cortical cells से हुआ है. Next, adrenal cortex is divided into three zones. तो जो adrenal cortex है वो three zones में divided है. First is zona glomerulosa. Mineralocorticoids such as aldosterone which regulates sodium and water are produced. तो जो zona glomerulosa में क्या होता है, जो mineralocorticoids रहता है वो sodium and water को properly regulate करता है. Second is zona fasciculata. Glucocorticoids such as hydrocortisone and corticosterone which regulates carbohydrate and protein metabolism and sodium and water balance are produced. तो जो zona fasciculata में क्या होता है, जो glucocorticoids such as hydrocortisone, corticosterones जो है वो क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म को वो रेगुलेट करता है एंड प्लस इट ऑल्सो मेंटेन्स द सोडियम एंड वाटर लेवल इन द बॉडी. थर्ड टाइप इज जोना रेटिकुलरिस इन्वॉल्व्ड इन द बायोसिंथेसिस ऑफ एंड्रोजन्स. तो जो जोना रेटिकुलरिस है वो एंड्रोजन के बायोसिंथेसिस में हेल्प होता है. हियर आर सम क्लासिफिकेशंस ऑफ स्टीरॉइड्स, mineralocorticoids, glucocorticoids and sex steroids. Then under the mineral corticoids are the cortisone, fludrocortisone and under glucocorticoids is betamethasone, methylprednisolone. Next is sex steroids and this is estrogen and progestins. Here is the mechanism of action of steroids. Steroids in blood binds to transcortin. This leads to glucocorticoids molecules bind to cytoplasmic receptor protein. This leads to structural changes occurs in receptor steroid complex, migration of steroid complex into nucleus. तो first क्या होता है, जब steroid, अगर कोई person steroids लेना start करता है तो ये steroids कहाँ पर bind होता है, transcortin में bind होता है जो कि blood में present रहता है. Then it leads to glucocorticoids molecules bind to cytoplasmic receptor protein. तो ये ग्लूको, उसके बाद क्या होता है, जो glucocorticoids रहते हैं वो cytoplasmic receptor में bind हो जाते हैं. Bind means it gets mixes with that cytoplasmic receptor protein. Then it leads to structural changes occur in receptor steroid complex. उसके बाद क्या होता है, जब ये glucocorticoid cytoplasmic receptor protein में bind होने के बाद कुछ structural changes होते हैं steroid complex में. Next it's migration of steroid complex into nucleus. Then ये steroid complex क्या होता है, migrate होता है nucleus में. This leads to binding of glucocorticoid response elements on the chromatin.
इट लीड्स टू सप्रेशन ऑफ जीन्स. उसके बाद ये सारा प्रोसेस, बाइंडिंग प्रोसेस होने के बाद ये जीन्स को सप्रेस करता है. नेक्स्ट, दिस जीन्स इनहिबिशन कॉन्ट्रीब्यूट्स टू देर एंटी इन्फ्लामेटरी एंड इम्यून रेस्पॉन्सिव इम्यूनो सप्रेसिव एक्शन. तो जैसे ये सारे प्रोसेस ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स के बाइंडिंग प्रोसेसेस होने के बाद ये जीन्स को सप्रेस करते हैं. एक बार ये जीन्स इनहिबिट हो गया, सप्रेस हो गया, तो ये एंटी इन्फ्लामेटरी का एक्शन जनरेट करता है. नेक्स्ट, इट ऑल्सो लीड्स टू इम्यूनो सप्रेसिव एक्शन. हियर आर द फार्माकोलॉजिकल एक्शंस ऑफ स्टेरॉइड्स. फर्स्ट इज कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन मेटाबॉलिज्म. तो फर्स्ट एक्शन है इसका क्या है, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में. सेकेंड इज फैट मेटाबॉलिज्म. थर्ड इज कैल्शियम मेटाबॉलिज्म एंड वाटर एक्सक्रीशन. नेक्स्ट, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में परमिसिव इफेक्ट्स हैं. नेक्स्ट इज स्केलेटल मसल्स. स्केलेटल मसल्स में वीकनेस इन केस ऑफ हाइपो एंड हाइपर कॉर्टिसस. नेक्स्ट इज सेंट्रल नर्वस सिस्टम. प्रेसिपिटेट सीजर्स इन एपिलेप्टिक पेशेंट्स. नेक्स्ट इज स्टमक. इंक्रीज सिक्रेशन ऑफ गैस्ट्रिक एसिड एंड पेप्सिन. तो ये स्टमक में क्या आता है, इंक्रीजेस होता है गैस्ट्रिक एसिड एंड पेप्सिन में. तो दीज आर द फार्माकोलॉजिकल एक्शंस ऑफ स्टेरॉइड. फर्स्ट इज कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन मेटाबॉलिज्म, फैट मेटाबॉलिज्म, कैल्शियम मेटाबॉलिज्म एंड वाटर एक्सक्रीशन, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम्स, परमिसिव इफेक्ट्स, स्केलेटल मसल्स, वीकनेस इन केस ऑफ हाइपो एंड हाइपर कॉर्टिसिस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, प्रेसिपिटेट सीजर्स इन एपिलेप्टिक पेशेंट्स, स्टमक, इंक्रीज सिक्रेशन ऑफ गैस्ट्रिक एसिड एंड पेप्सिन. नेक्स्ट, फार्माकोलॉजिकल एक्शंस आर हीमोपोएटिक सिस्टम. हीमोपोएटिक सिस्टम में ये स्टेरॉइड्स कैसे हेल्प होते हैं, इट इंक्रीज इन नंबर ऑफ आरबीसीज एंड प्लेटलेट्स बट डिक्रीज इन लिम्फोसाइट्स एंड इसिनोफिल्स एंड बेसोफिल्स. तो जब स्टेरॉइड्स लेते हैं तो आरबीसीज एंड प्लेटलेट्स के नंबर में इंक्रीज होता है, लेकिन जो लिम्फोसाइट्स, इसिनोफिल्स एंड बेसोफिल्स जो रहते हैं वो डिक्रीज हो जाते हैं. नेक्स्ट इज इन्फ्लामेटरी रेस्पॉन्स, रिडक्शन ऑफ फैगोसाइटिक एक्टिविटी. तो ये इन्फ्लामेशन को भी रिड्यूस करता है. नेक्स्ट इज इम्यूनोलॉजिक एंड एलर्जिक रेस्पॉन्स, सप्रेसेस ऑल टाइप्स ऑफ एलर्जिक फेनोमेना एंड हाइपर सेंसिटाइजेशन. नेक्स्ट, हियर आर दी फार्माकोकाइनेटिक्स. एब्जॉर्प्शन इफेक्टिव इन ओरल रूट, एक्ट्स रैपिडली बाय आईवी एंड आईएम. तो ये थ्री रूट्स में दिया जाता है, ओरल रूट में भी, आईवी एंड आईएम रूट तीनों में दिया जाता है. बायोअवेलेबिलिटी, ओरल बायोअवेलेबिलिटी ऑफ सिंथेटिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स आर हाई. तो जो ओरल रूट में जब देते हैं तो इसका जो बायोअवेलेबिलिटी जो है वो ज़्यादा इफेक्टिव रहता है. नेक्स्ट, प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग इज 90%. मेटाबॉलिज्म बाय हेपेटिक माइक्रोसोमल एंजाइम्स. इट इज़ एक्सक्रीटेड थ्रू यूरिन एंड डिस्ट्रीब्यूटेड वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड इन द बॉडी. एंड प्लाज्मा टी हाफ इज 66 मिनट्स. Here is the preparations and doses. Synthetic steroids have largely replaced the natural compounds in therapeutic use because they are potent, longer acting and more selective for glucocorticoid, mineralocorticoid action. तो जो synthetic steroids है वो क्या होते हैं, natural compounds में replace होते हैं. Next, ये potent है. Potent means having great power and influence or effect. तो ये ज़्यादा इसका powerful है, longer acting है and more selective for glucocorticoid or mineralocorticoid actions. Here are the doses of glucocorticoids. Here are some drugs given in the right side. First is hydrocortisone. It is a short acting prednisolone. Methylprednisolone is intermediate acting and dexamethasone is long acting. Here are in bracket it is given, it's T half is less than 12 hours, that is hydrocortisone, and for prednisolone it is 12 to 36 hours, and for dexamethasone it is more than 36 hours. For hydrocortisone dose is 20 mg or 100 mg oral IV, and its T half is less than 12 hours, that is short acting. And next is prednisolone, that is 5 to 60 mg per day oral IM. Methylprednisolone 4 to 32 mg oral IV, T half is 12 to 36 hours. Next is dexamethasone 0.5 to 5 mg per day, which is T half is more than 36 hours. Mineralocorticoids,
हेयर डेसोक्सीकॉर्टिसोन इज 2 to 5 mg वंस और ट्वाइस वीकली विच इज गिवन सबलिंगुअल और IM मेथड. हेयर आर द इंडिकेशन फॉर वॉट पर्पज दिस स्टीरोइड्स आर गिवन. फर्स्ट इज रिप्लेसमेंट थेरेपी. एक्यूट एड्रेनल इनसफिशियंसी. एक्यूट एड्रेनल इनसफिशियंसी मीन सडन डिफेक्टिव प्रोडक्शन ऑफ एड्रेनल स्टीरोइड्स. एंड नेक्स्ट इज क्रोनिक एड्रेनल इनसफिशियंसी एंड कंजेनाइटल एड्रेनल हाइपरप्लासिया. तो जब पर्सन के बॉडी में स्टीरोइड्स विच इज जनरेटेड फ्रॉम द एड्रेनल कॉर्टेक्स, ये इसका प्रोडक्शन जब कम होने लगता है उस टाइम पे ये उसको रिप्लेस करने के लिए एज ए रिप्लेसमेंट थेरेपी ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दिया जाता है. नेक्स्ट इज फॉर फार्माकोथेरेपी. कोलाइजन डिजीज, आर्थराइटिस, सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस, ऑटोइम्यून डिजीज, ब्रोंकियल अस्थमा, इन्फेक्टिव डिजीजेस, आई डिजीजेस, स्किन डिजीजेस, इंटेस्टाइनल डिजीजेस, सेरिब्रल एडिमा, मैलिग्नेंसीज, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन, स्किन एलोग्राफ्ट, सेप्टिक शॉक, थायराइड शॉक. तो ये सारे चीज़ है जिसमें कि अगर पर्सन को किसी को कुछ होता है तो उस टाइम पे ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड्स ये दिया जाता है. नेक्स्ट हियर आर सम कॉन्ट्राइंडिकेशंस इन एब्सोल्यूट एंड रिलेटिव. एब्सोल्यूट में हाइपर सेंसिटिविटी, कुशिंग सिंड्रोम, हर्पस, ऑक्यूलर इन्फेक्शन. तो ये अगर पर्सन्स को है तो ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड है जिसको हाइपर सेंसिटिविटी है, एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं ड्रग्स से, या फिर कुशिंग सिंड्रोम है. या फिर कुशिंग सिंड्रोम क्या है? इट इज़ अ कंडीशन ड्यू टू एक्सपोजर टू हाई कॉर्टिसोल लेवल फॉर ए लॉन्ग टाइम. तो ये एक सिम्टम्स है, डिजीज कंडीशन है जिसमें पर्सन के बॉडी में कॉर्टिसोल लेवल हाई हो जाता है तो कुशिंग सिंड्रोम होता है. तो ऐसे पर्सन को भी ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड्स नहीं दिया जाता. नेक्स्ट इज हर्पस ऑक्यूलर इन्फेक्शंस. नेक्स्ट इज रिलेटिव पेप्टिक अल्सर. DM एंड SGN. DM इज डायबिटीज मेलेटस, SGN मीन्स हाइपरटेंशन, वायरल एंड फंगल इन्फेक्शंस, TB, ऑस्टियोपोरोसिस, साइकोसिस, एपिलेप्सिस, CHF, रीनल फेलियर. दिस आर दी कंडीशंस व्हेन दी पर्सन इज हैविंग, दे शुड बी कॉन्ट्राइंडिकेटेड विद दिस ड्रग्स. हियर आर सम एडवर्स इफेक्ट्स. ऑकर्स यूजली विद प्रोलॉन्ग थेरेपी. तो मिनरल कॉर्टिकॉइड्स अगर ये जो है ड्रग्स जो है अगर प्रोलॉन्ग्ड मीन्स लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए दिया जाता है तो उस टाइम पे ये साइड इफेक्ट्स दिखते हैं. सोडियम एंड वाटर रिटेंशन, एडिमा, हाइपोकैलेमिया, एल्कलोसिस एंड HGN. तो जब ये ड्रग्स हायर फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए दिया जाता है तो पर्सन के बॉडी में चांसेस ये होते हैं कि सोडियम और वाटर रिटेंशन हो सकते हैं, सोडियम एंड वाटर रिटेंशन हो सकते हैं, एडिमा होने का चांसेस रहता है. नेक्स्ट हाइपोकैलेमिया, एल्कलोसिस एंड हाइपरटेंशन. नेक्स्ट कुशिंग हैबिटस. कैरेक्टराइज बाय मून लाइक फेस, एक्यूमुलेशन ऑफ फैट इन दी ट्रंकल रीजन. तो ये सिम्टम्स है कुशिंग सिंड्रोम्स के. तो दीज आर दी एडवर्स इफेक्ट्स. नेक्स्ट एडवर्स इफेक्ट्स आर हाइपरग्लाइसेमिया, मायोपैथी एंड मसल. मायोपैथी मीन्स डिजीज ऑफ मसल इन विच मसल फाइबर्स डू नॉट फंक्शन प्रॉपरली. ससेप्टेबिलिटी टू इन्फेक्शंस, पेप्टिक अल्सरेशन, ऑस्टियोपोरोसिस, ग्लोकोमा, ग्रोथ रिटार्डेशन इन चिल्ड्रन, फीटल एबनॉर्मलिटीज. तो दीज आर दी एडवर्स इफेक्ट्स. हियर आर दी नर्सेस रोल. वॉट आर दी रोल ऑफ अ नर्स वेन शी गिव्स अ स्टीरॉइड्स टू अ पर्सन. फर्स्ट इज चेक वाइटल साइन, लंग साउंड, BP एंड वेट. सेकेंड कंडक्ट MSE मीन्स मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन टू असेस फॉर डिप्रेशन, विथड्रॉल, इंसोमनिया एंड एनोरेक्सिया. थर्ड इज एडवाइस रेगुलर ऑप्थाल्मिक एग्जामिनेशन. नेक्स्ट चेक स्टूल फॉर ऑकल्ट ब्लड पीरियोडिकली. नेक्स्ट एडमिनिस्टर सुइटेबल एंटीबायोटिक्स एज प्रेस्क्राइब. तो फर्स्ट रोल क्या था नर्सेस का? वाइटल साइंस, रेगुलर वाइटल साइंस चेक करना है, लंग साउंड्स, BP, वेट, ये सारी चीज़ चेक करना है. नेक्स्ट मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशंस कंडक्ट करना है टू असेस द डिप्रेशन स्टेट, विथड्रॉल, इंसोमनिया, एनोरेक्सिया, ये सारे स्टेज को एसेस करने के लिए. नेक्स्ट रेगुलर ऑप्थाल्मिक एग्जामिनेशंस होने हैं. नेक्स्ट स्टूल का कलर, स्टूल जो भी है उसको एनी टाइम एग्जामिनेशन करना है जब ड्रग्स दिए जाते हैं. और उनको ये भी एडवाइस करना है कि जैसे ये ड्रग्स प्रेस्क्राइब कर रहे हैं वैसे उनको लेना है, एज एंटीबायोटिक्स भी लेना है.
नेक्स्ट इज एनाबोलिक स्टेरॉइड्स. तो पहले हमने देखा स्टेरॉइड्स, अब देखिए एनाबोलिक स्टेरॉइड्स. एनाबोलिक इज नथिंग बट इट हेल्प्स इन ग्रोथ ऑफ मसल्स बोन एंड आरबीसीज एक्सेट्रा इन दी बॉडी. तो हियर इज द डेफिनेशन, दीज आर एंड्रोजेंस विथ एनाबोलिक प्रॉपर्टीज दैट आर रेयरली प्रिस्क्राइब बट आर कॉमनली अब्यूज्ड बाई एथलीट्स इन एन अटेम्प्ट टू एनहांस परफॉर्मेंस. तो ये जो एनाबोलिक स्टीरोइड्स है ये बहुत रेयरली यूज होता है क्योंकि इसमें एनाबोलिक प्रॉपर्टीज रहने के कारण, क्योंकि जो एनाबोलिक अगर कोई स्टीरोइड्स में एनाबोलिक प्रॉपर्टीज प्रेजेंट रहते हैं तो ये क्या करता है, मसल्स को इंक्रीज करने में हेल्प करता है, आरबीसीज इंक्रीज होते हैं, बोन के साइजेस भी इसमें इंक्रीज होते हैं. तो ये थोड़ा रिस्की है लेकिन ये जो एथलीट्स है स्पोर्ट्स पीपल है तो ये एनाबोलिक स्टीरोइड्स यूज़ करते हैं टू परफॉर्म बेटर. दे आर डेवलप्ड इन रिप्लेस ऑफ एंड्रोजेंस. हियर इज द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, टेस्टोस्टेरोन इज कन्वर्टेड टू एक्टिव मेटाबोलाइट डाइहाइड्रोस्टेरोन. तो जो टेस्टोस्टेरोन विच इज़ अ एनाबोलिक स्टीरोइड इज एक्टिवेटेड मेटाबोलाइट टू डाइहाइड्रोस्टेरोन विच लीड्स टू इंक्रीज सिंथेसिस ऑफ आरएनए एंड सेलुलर प्रोटीन. तो ये क्या होता है, उसके बाद जो आरएनए एंड सेलुलर प्रोटीन के सिंथेसिस इंक्रीज होते हैं. नेक्स्ट इज लीड्स टू स्टिमुलेट ग्रोथ ऑफ मसल बोन स्किन एंड हेयर एंड एसलेट क्लोजर ऑफ एपिफाइसिस एट एंड्स ऑफ लॉन्ग बोन. धीरे धीरे क्या होता है, मसल्स बोन स्किन हेयर ये सारे क्या है इंक्रीज होने स्टार्ट होते हैं. Here are some indications: growth and development retardation, ulcerative colitis, osteoporosis, aplastic anemia, after trauma and surgery, prolonged immobilization. तो ये indications हैं अगर किसी को growth and development retard हो गया, नहीं हो रहा है उस time पर दिया जाता है. Next, ulcerative colitis, osteoporosis, प्लास्टिक अनिमिया, ट्रॉमा एंड सर्जरी के टाइम, या फिर प्रोलॉन्ग इमोबिलाइजेशन. नेक्स्ट कॉन्ट्रा इंडिकेशंस आर प्रेगनेंसी, लैक्टेशन, CHF, रीनल फेलियर, लीवर फेलियर एंड प्रोस्टेट एनलार्जमेंट. हियर आर द एडवर्स इफेक्ट, हेपेटोटॉक्सिसिटी, हेपेटाइटिस बी एंड सी, एब्यूजर्स ऑफ एनाबोलिक स्टेरॉइड यूज स्मॉल एडेस और रिस्क ऑफ HIV एंड AIDS. तो ये है एडवर्स इफेक्ट है. फर्स्ट है हेपेटोटॉक्सिसिटी होने का चांसेस रहेगा, हेपेटाइटिस बी एंड सी भी. जो एथलीट्स जो ये एनाबोलिक स्टेरॉइड्स यूज़ करते हैं वो नीडल्स यूज़ करते हैं तो रिस्क है कि HIV AIDS होने का. नेक्स्ट आर नर्सेस रूल, डू नॉट एडमिनिस्टर फॉर मोर देन 90 डेज. तो पर्सन को हमेशा ये एडवाइस करना है कि ये जो ड्रग्स लेते हैं एनाबोलिक स्टेरॉइड्स लेते हैं ये 90 डेज तक ही लेंगे, उससे ज़्यादा नहीं लेंगे. असेस द क्लाइंट फॉर लीवर फंक्शन, एडिमा, वेट गेन एंड स्किन चेंजेस. नेक्स्ट इवेलुएट द क्लाइंट फॉर साइंस ऑफ डिप्रेशन, वॉम एंड शेक वायल्स बिफोर एडमिनिस्टर टू प्रिवेंट क्रिस्टल्स एडमिनिस्टर इन डीप इनटू ग्लूटियल मसल्स. थैंक यू.